दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसी चैनल पर अब से पहले मंगल हिंदी फ़ॉन्ट टाइपिंग कोर्स के 3 वीडियो अपलोड किए जा चुके हैं जो कि बिल्कुल फ्री हैं, जिनकी सहायता से एक बिल्कुल नया स्टूडेंट को मंगल टाइपिंग कैसे शुरू करनी है पूरा डिटेल में स्टेप बाय स्टेप बताया गया है। अगर आपको लगता है कि आपकी टाइपिंग कीबोर्ड पर गलत हाथ सेट हैं या आपकी टाइपिंग स्पीड नहीं बढ़ रही है तो एक बार प्ले लिस्ट में जाकर पूरा वीडियो देख लें। दोस्तों इसी टाइपिंग कोर्स को करने के लिए यदि आप किसी टाइपिंग सेंटर पर जाते हैं तो इसके लिए आपसे 3 से 4 हज़ार रुपये तक चार्ज किए जाते हैं। इस वीडियो की सहायता से आप बिल्कुल फ्री में घर बैठे स्टेप बाय स्टेप जितनी बार चाहें उतनी बार वीडियो को देखकर टाइपिंग सीख सकेंगे। दोस्तों वीडियो पर आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दें और वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। स्टूडेंट, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जब आप मंगल यूनिकोड फॉन्ट के इनस्क्रिप्ट या रेमिंगटन गेल या CBI लेआउट पर टाइपिंग करते हैं और टाइपिंग मैटर में दिए गए न्यूमेरिकल नंबर को जब आप टाइप करते हैं तो वो सभी नंबर हिंदी वाले नंबर में टाइप होते हैं। तो स्टूडेंट परेशान ना होइए, अंग्रेजी वाले न्यूमेरिकल नंबर कैसे बनेंगे इस वीडियो में मैं उसी का समाधान किया गया है। टाइपिंग के दौरान आने वाले सभी नंबर के लिए एक शॉर्ट की कोड निर्धारित होता है। इस वीडियो में आप जान सकेंगे कि कौन से नंबर के लिए कौन सा शॉर्ट की कोड है। आप एक डायरी या नोटबुक में नोट करके रख लें या फिर हो सके तो बार बार टाइपिंग अभ्यास करके आप इन सभी शॉर्ट की को याद ही कर लें, जिससे आपको बार बार सर्च करने में परेशानी ना हो। तो चलते हैं वीडियो पर। अरे भाई, आप अगर वीडियो को लाइक कर देंगे तो आपका कुछ नहीं जाएगा और लगे हाथ चैनल में नीचे रेड कलर में दिख रहे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे तो इससे हमारे चैनल को यूट्यूब और भी लोगों को रिकमेंड करता है। आपके लाइक और सब्सक्राइब से हमें और ज़्यादा इसी तरह के वीडियो डिक्टेशन अपलोड करने के लिए मोटिवेशन मिलेगा। इसलिए वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में दिख रहे बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद।